बेबी हमारे पास एडमिट हुआ था, डिले कराया था, HIV फर्स्ट बर्थ एस्फिक्सिया था। और अब बेबी आज डिस्चार्ज होने जा रहा है और डिस्चार्ज से पहले मैं इसे फीड करा रही हूँ। देखा, बहुत अच्छा फीड कर रहा है बेबी। बहुत लेकिन जल्दी जल्दी पी रहा है, इसे बहुत जल्दी है बेबी को दूध पिलेगी, सब्र नहीं है इसे बिल्कुल भी, इसे जल्दी जल्दी दूध पिलाना पड़ रहा है इसे। और आज ही बेबी डिस्चार्ज है, इसके पेरेंट्स आए हुए हैं, काफ़ी खुश हैं वो लोग। नॉर्मल डिलीवरी से हुआ था गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, कॉर्ड अराउंड नेक थी इसके, और उसके बाद ये डिले कराया था थोड़ा, तो यहाँ पे है हमने इसको, और इन्फेक्शन भी था इसको, सेप्सिस था, अर्ली ऑनसेट सेप्सिस, और हमने इसको 3 दिन एंटीबायोटिक दिया टुकटाच। और पहले वॉमिटिंग कर रहा था, अच्छे से दूध नहीं ले रहा था, अब देखिए कितने अच्छे से दूध ले रहा है। और आज इसकी छुट्टी है। और जब भी बेबी डिस्चार्ज होता है हम ड्रॉप विटामिन डी 400 इंटरनेशनल यूनिट 1 ml 1 ईयर तक चलता है। इंडिया में बहुत सारे बच्चों को, क्योंकि बाद में जाके विटामिन डी डेफिशिएंसी रहती है, इसलिए स्टार्टिंग में चला देते हैं बेबी को विटामिन डी ड्रॉप, इससे अच्छे से उनका ग्रोथ और डेवलपमेंट हो। देखिए मैंने इसको दूध पिला दिया अच्छे से। अब मैं इसे दबा लगा दूँगी भर के, जब भी हम फीड कराते हैं इस तरीके से पोजीशन में कराते हैं। और अब मैं इसको बर्फ कराऊंगी अच्छे से, जिससे बच्चा उल्टी ना करे, दूध अच्छे से जो भी है वगैरह गई हो, इंडाइजेशन ना हो बेबी को, जिससे बेबी उल्टी ना करे बिल्कुल भी। हल्के हल्के हाथों से ऐसे थपथपाते हैं, बहुत तेज तेजी मारते हैं बेबी को पीठ में, कुछ लोग बहुत तेज तेज मारते हैं नीचे से ऊपर की तरफ। और बेबी डिस्चार्ज होने वाला ये वाला, ये देखिए आपने वॉइस सुनी होगी, डकार की आवाज आई थी एकदम, अच्छे से ध्यान से सुनिएगा। और इस तरीके से बेबी को डकार दिलाते हैं तो बेबी उल्टी नहीं करेगा, अच्छे से दूध देगा। और फिर बेबी को एक साइड में लेटा देते हैं, बाई चांस बेबी ने थोड़ा बहुत दूध रोका हो मुंह में तो वो निकल जाता है और बेबी एस्पिरेट नहीं करता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें वीडियो को। थैंक यू।